प्रकाश चौबे और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ट्रेन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे, जितने भी टाइप के क्वेश्चंस होंगे, वो सारे क्वेश्चंस को, वो सारी टाइप्स को हमने एक ही वीडियो में डाल रखा है ताकि आपको पढ़ने और समझने में कोई परेशानी ना हो। तो ये वीडियो मोस्टली आपको बेनिफिट देने वाली है। एसएससी के जैसे एग्जाम्स की बात करें तो ना अभी सीजीएल हुआ है, ना अभी सीपीयू हुआ है, तो उन एग्जाम्स में आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी। इसके अलावा अगर आप आईबीपीएस बैंकिंग की तैयारी करते हैं तो आईबीपीएस के जो एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले हैं, चाहे वो क्लर्क हो चाहे वो पीओ हो, तो उसमें भी आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। उसके अलावा अगर बात करें रेलवे के एग्ज़ाम्स जैसे कि आरपीएफ अभी कंडक्ट करने वाला है सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के लिए, तो उस एग्ज़ाम के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और लास्ट तक देखने के बाद आप इस टाइप के, आप ट्रेन के टाइप के किसी भी क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले बात करें, ये इस वीडियो में हम स्टार्टिंग से सारी चीज़ों को देखेंगे और एंड तक लेके जाएंगे। तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं, हालांकि मैंने उन चीज़ों को ऑलरेडी कर लिया है, आपसे डिस्कस कर लिया है टाइम एंड डिस्टेंस की जो पहली वीडियो डाली थी पार्ट 1 उसमें, लेकिन फिर भी ये कंप्लीट वीडियो होगी अपने आप में, तो इसमें भी एक बार हम उन सारी चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा जो चीज़ इस चैप्टर में ध्यान देने वाली है वो ये है कि अगर कोई स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी गई हो, ठीक है, और उसको मीटर पर सेकेंड में चेंज करना हो, तो हम 5/18 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। और अगर कोई स्पीड मीटर पर सेकेंड में दी गई हो, उसको किलोमीटर पर आवर में चेंज करना हो, तो हम 18/5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो वो किलोमीटर पर आवर में आ जाती है। अब ये चीज़ें होती कैसे हैं, अगर आपको ज़्यादा डीप में समझना है तो आप टाइम, डिस्टेंस और ट्रेन का जो फर्स्ट पार्ट मैंने डाला हुआ है यूट्यूब पे, ठीक है, फर्स्ट पार्ट, उस पार्ट को देख लें। इन सारी चीज़ों को बेसिक, अगर इन सारी चीज़ों का बेसिक बहुत अच्छे से समझना है तो यहाँ पे हम ओवरव्यू थोड़ा थोड़ा ही देखेंगे ताकि ये वीडियो अपने आप में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। अब अगर कंफ्यूजन हो रहा है कि किलोमीटर पर आवर में 5/18 से मल्टीप्लाई करना है या मीटर पर सेकेंड में 5/18 से मल्टीप्लाई करना है, ऐसा हो जाता है कंफ्यूजन कि 5/18 से करना है या 18/5 से करना है, ठीक है। तो इसके लिए बहुत ही मतलब छोटी सी ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि हमें पता है किलोमीटर जो होता है वो मीटर से बड़ा होता है, ठीक है। तो अगर हमें किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड की तरफ जाना है, मतलब बड़े से छोटे की तरफ जाना है, तो छोटे वाले न्यूमरल मतलब 5 को हमने ऊपर रख लिया और 18 को हमने नीचे रख दिया। सिमिलरली अगर हमें मीटर पर सेकेंड मतलब छोटे वाले से बड़े वाले की तरफ जाना है तो हमें बड़े वाले न्यूमरल को ऊपर रखना पड़ेगा। क्लियर है? ये सीधी सी बहुत छोटी सी बात थी। तो आइए आज की पहली टाइप की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, आज की पहली और आसान टाइप में हमने 2 प्रश्नों को लिया है, ठीक है। ये 2 हिंदी में प्रश्नों को लिया है, इंग्लिश वालों के लिए मैं ट्रांसलेट कर दूंगा। तो हमारा प्रश्न पहला ये है कि एक 180 मीटर लंबी ट्रेन है जो कि 72 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। तो अगर वो किसी सिग्नल पोस्ट को पार कर रही है, सिग्नल पोस्ट होते हैं, ठीक है, तो उसको पार कर रही है तो वो कितना समय लगेगी। इस चीज़ को इंग्लिश वाले लिख लेंगे कि 180 मीटर लॉन्ग ट्रेन इज रनिंग एट द स्पीड ऑफ 72 किलोमीटर पर आवर, देन हाउ मेनी टाइम इट वुड टेक टू कंप्लीट टू कवर और टू क्रॉस अ सिग्नल पोस्ट, ठीक है। तो बहुत ही आसान तरीके से देखेंगे इस चीज़ को। 180 मीटर लंबी ट्रेन है जो कि 72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। तो मैंने बताया था जब टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस का पहला पार्ट लेके जब मैं आया था तो उस टाइम ये डिस्कस करा था कि जब कोई ट्रेन है वो किसी सिग्नल पोस्ट को या फिर किसी खंभे को या फिर किसी कांस्टेंट व्यक्ति को कवर करती है, मतलब वो अपने आप की जो लेंथ है उसी को कवर करती है, ठीक है। मान लीजिए ये सिग्नल पोस्ट है और यहाँ से ट्रेन इसको क्रॉस करना प्रारंभ करती है, तो जब यहाँ से यहाँ जब ट्रेन का एंडिंग पॉइंट आ जाएगा तो कहीं ना कहीं वो उस सिग्नल पोस्ट को कम्प्लीटली क्रॉस कर लेगी। मतलब ट्रेन कितनी दूरी तय कर रही है, तो जितनी उसकी खुद की लंबाई है उतनी ही दूरी तय कर रही है। तो सबसे बेसिक जो फॉर्मूला है टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस का, टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। अब यहाँ पे डिस्टेंस हमारी क्या होगी, डिस्टेंस हो गई हमारी 180 मीटर, क्योंकि जितनी लंबी ट्रेन होगी उतनी ही दूरी वो तय करेगी। और यहाँ पे स्पीड क्या है, 72 किलोमीटर प्रति घंटे। तो क्या हम 180 मीटर में 72 किलोमीटर प्रति घंटे से भाग दे दें तो हमारा आंसर आ जाएगा? बिल्कुल नहीं।
क्योंकि यहाँ पे जो दूरी दी गई है वो मीटर में दी गई है और जो हमारी स्पीड है वो किलोमीटर प्रति घंटे में है। तो या तो हमें दूरी को किलोमीटर में बदलना पड़ेगा या स्पीड को हमें मीटर पर सेकेंड में बदलना पड़ेगा। तो स्पीड को मीटर पर सेकेंड में बदलना ज़्यादा आसान है, इसलिए हम इसको मीटर पर सेकेंड में बदलेंगे। और मैंने बताया था कि जब किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में बदलें तो 5/18 से गुणा कर दें। ठीक है, बड़ी क्वांटिटी से छोटी की तरफ जा रहे हैं तो छोटे वाले न्यूमरल को हमने ऊपर रखा। ठीक है, अब यहाँ से इसको हमने कैंसिल आउट कर दिया। 18 चौके 72, अब ये 5 चौके 20, तो 180/20 यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे तो 9 सेकेंड आंसर आएंगे। ठीक है, मतलब कि ये जो ट्रेन है वो सिग्नल पोस्ट को क्रॉस करने में 9 सेकेंड का समय लेगी। दूसरा प्रश्न ठीक इसी प्रकार का है, इसको देख लेते हैं। ये है कि 150 मीटर लंबी ट्रेन है। 150 मीटर लॉन्ग ट्रेन is running at the speed of 54 km per hour. Then how many time it will take to cross a person who is standing on the platform? इंग्लिश वाले भाई इसको लिख लेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी दूरी होगी, यहाँ पे भी हमसे समय निकालने की बात की जा रही है, कितने समय में पार करेगी। तो समय का वही फॉर्मूला होता है दूरी बटे चाल, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो यहाँ पे अगर डिस्टेंस की बात करें तो एक बार फिर से मैं रिपीट करूंगा कि यहाँ पे भी जो व्यक्ति है वो प्लेटफॉर्म पे खड़ा है। ठीक है, तो किसी प्लेटफॉर्म पे खड़े व्यक्ति को पार कर रही है या फिर किसी खंभे को पार कर रही है, तो कहीं ना कहीं वो अपनी लेंथ को ही पार कर रही है। तो उसकी अपनी लेंथ कितनी है, यहाँ पे 150 मीटर दी हुई है। फिर से स्पीड से हम भाग दे देंगे। स्पीड यहाँ पे 54 किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है, तो 54 को हम फिर 5/18 से गुणा करेंगे, क्योंकि इसको मीटर में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी जो लेंथ है वो मीटर में दी हुई है। अब इसको हम चेंज करेंगे तो 18 दिए 54, अब 150/5 दिया 15, इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो आ जाएगा हमारा 10 सेकेंड। तो इस तरह से ये हमारा उत्तर हुआ। चलिए अब बढ़ेंगे हम अपने अगले टाइप की तरफ, तो आइए देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइप वही है। ठीक है, थोड़ा सा लेकिन प्रश्न में बदलाव किया गया है। पिछले प्रश्न में हम देख रहे थे कि स्पीड पूछा गया था, ट्रेन की चाल पूछी गई थी और यहाँ पे ट्रेन की लंबाई पूछी गई है। ठीक है, प्रश्न को सबसे पहले ध्यान से पढ़ते हैं कि एक ट्रेन है जो 2 व्यक्तियों को ट्रेन की समान दिशा में अभी भी चल रहे हैं और स्पीड है उनकी 2 किलोमीटर प्रति घंटे और 4 किलोमीटर प्रति घंटे। तो उनको कवर कर रही है 9 सेकेंड और 10 सेकेंड में। ठीक है, तो हमें ट्रेन की लंबाई बतानी है, वही करेंगे हम। यहाँ पे बेसिक मेथड से नहीं जाएंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे टाइम। टाइम कितना ले रही है, पहले व्यक्ति को क्रॉस करने में 9 सेकेंड और दूसरे व्यक्ति को क्रॉस करने में 10 सेकेंड। ठीक है, और अगर उनकी चाल की बात करें, दोनों व्यक्तियों की चाल की बात करें, ये पहले व्यक्ति के द्वारा दिया गया टाइम है और पहले व्यक्ति की चाल है अपनी 2 किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, और दूसरे व्यक्ति की चाल क्या है, 4 किलोमीटर प्रति घंटे। तो यहाँ से इनका जो गुणनफल होगा, ठीक है, वो क्या होगा, वो होगा अपना 9 2 9 दूनी 18 और इसका होगा 10 चौके 40। ठीक है, अब इनका जो डिफरेंस होगा 40 और 18 का मतलब कि 22, यही ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी होगी। और किलोमीटर में क्यों होगी, मैंने पहले वाले प्रश्न में ही बताया था कि यहाँ से आपको जो यूनिट है उसको सेम देख लेना होता है। अगर यूनिट सेम है तो उनका रेशियो भी सेम होगा और आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बस आप जैसा मैं बता रहा हूँ वैसे ही करते जाओ। यहाँ पे भी यूनिट सेम है, दोनों 9 सेकेंड और 10 सेकेंड, मतलब दोनों सेकेंड्स में। ठीक है, अब यहाँ से इनका डिफरेंस हमने ले लिया 22 किलोमीटर और यहाँ से इनका डिफरेंस हमें दिख रहा है 1 सेकेंड। तो हम सेकेंड नहीं लिखेंगे, 22 में हम 1 से भाग दे देंगे। तो 22 में 1 से भाग देने पे आएगा 22 ही आएगा और इसको हम लिख देंगे किलोमीटर प्रति घंटे में। ये हो गई ट्रेन की चाल। तो अगर हमसे ट्रेन की चाल पूछी गई होती तो हमारा यही आंसर होता, लेकिन यहाँ पे हमसे ट्रेन की लंबाई वो भी मीटर में पूछी गई है। तो मीटर में पूछी गई है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसी चाल को हम मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे और मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए हमें 5/18 से गुणा करना पड़ता है। ठीक है, अब क्या हो गया, 5/18 से हम अभी गुणा कर देंगे तो थोड़ा कैलकुलेशन टफ हो जाएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ट्रेन की लंबाई वही होगी जो उसके द्वारा कवर की गई दूरी होगी। ठीक है, समझ में आ रहा है, क्योंकि वो एक व्यक्ति को क्रॉस कर रही है और जब एक व्यक्ति को क्रॉस कर रही है तो वो उतनी ही दूरी तय करती है जितनी उनकी लंबाई होती है। तो दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम, स्पीड इनटू टाइम। तो हम चाहें तो या तो पहले व्यक्ति
कि पहले व्यक्ति का जो डाटा है उसको यूज करके भी निकाल सकते हैं और जो दूसरे व्यक्ति का डाटा है उसको भी यूज करके निकाल सकते हैं। तो अभी हम पहले व्यक्ति का डाटा यूज करके निकाल रहे हैं। यहाँ पे पहले व्यक्ति की चाल क्या है, 2 किलोमीटर प्रति घंटा। तो जब ट्रेन एक व्यक्ति को पार कर रही है तो यहाँ पे हमें जो रिलेटिव स्पीड होगी, अपेक्षित चाल, वो निकालनी पड़ेगी। तो जब दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड क्या होगी, दोनों की स्पीड का डिफरेंस, मतलब ट्रेन की स्पीड है 22 और उसमें से हम 2 माइनस कर देंगे तो वही रिलेटिव स्पीड होगी। और ये स्पीड किलोमीटर पर आवर में होगी तो इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हम 5/18 से गुणा कर देंगे। और समय कितना ले रहा है, तो ले रहा है 9 सेकेंड। ठीक है, तो ये 9 सेकेंड हो जाएगा। अब यहाँ से 20 - 2 हो गया अपना 22 - 2 हो गया 20। यहाँ से 9 दूनी 18, अब बचेगा 5/2। इसको कैंसिल आउट करेंगे तो 10, 10 × 5 = 50 और ये आएगा मीटर में। ये क्या होगा, ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी, और यही दूरी क्या होगी, ट्रेन की लंबाई होगी। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हम अपने अगले टाइप की तरफ बढ़ते हैं। पिछले टाइप में हमने ये देखा कि जो ट्रेन थी वो किसी स्थिर व्यक्ति को या खंभे को या फिर किसी पेड़ को पार कर रही थी, क्रॉस कर रही थी। यहाँ पे हम देखेंगे कि ट्रेन 2 व्यक्तियों को, और वो 2 व्यक्ति मूवेबल होंगे, चल रहे होंगे, वो स्थिर नहीं होंगे, उनको क्रॉस कर रही होगी। और यहाँ पे उन दोनों व्यक्तियों की अलग अलग स्पीड दी गई होगी और ट्रेन द्वारा लिया गया टाइम दिया होगा कि ट्रेन कितने कितने समय में उन दोनों व्यक्तियों को क्रॉस कर रही है। फिर हमसे कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो उसी टाइप पे जो हमारा पहला प्रश्न है वो ये रहा कि एक ट्रेन समान दिशा में क्रमशः 3 किलोमीटर तथा 5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहे 2 व्यक्तियों को 10 सेकेंड और 11 सेकेंड में क्या करती है, पार करती है। तो हमें ट्रेन की चाल बतानी है। ठीक है, ये आरआरबी 2008 में पूछा गया था प्रश्न, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसको सबसे पहले हम बेसिक मेथड से देखेंगे। बेसिक मेथड में क्या होता है, हम मान लेते हैं कि ट्रेन की जो स्पीड है, ट्रेन की स्पीड ऑफ ट्रेन है अपनी 1 किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, अब यहाँ से अगर ट्रेन की दिशा में व्यक्ति चल रहे हैं तो अगर पहले व्यक्ति की बात करें, जैसे कि ये हो गई ट्रेन, यहाँ पे कोई हो गया पहला व्यक्ति जो कि चल रहा है 3 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और ट्रेन की दिशा में, और इसको ट्रेन क्रॉस करती है अपना 10 सेकेंड में। यहाँ पे कोई दूसरा व्यक्ति है, ये चल रहा है 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और इसको ट्रेन कवर कर रही है 11 सेकेंड में। ठीक है, तो अगर रिलेटिव स्पीड की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ट्रेन जिस दिशा में चल रही है उसी डायरेक्शन में अगर कोई दूसरी ऑब्जेक्ट चले तो रिलेटिव स्पीड जो अपेक्षित गति होती है वो उन दोनों की स्पीड का डिफरेंस होती है, अंतर होती है। ठीक है, तो यहाँ से अगर रिलेटिव स्पीड की बात करें पहले व्यक्ति के संदर्भ में, ठीक है, फर्स्ट मैन के केस में, तो वो होगा x - 3 किलोमीटर प्रति घंटा। होगा या नहीं होगा ना। और दूसरे व्यक्ति के केस में अगर बात करें तो स्पीड क्या होगा, x - 5 किलोमीटर प्रति घंटा। अब पहले व्यक्ति के केस में ये 10 सेकेंड का समय ले रही है और दूसरे व्यक्ति के केस में ये 11 सेकेंड का समय ले रही है। ठीक है, तो ट्रेन कितनी दूरी कवर करेगी, तो मैंने आपको बताया था कि ट्रेन जब इंसान को या खंभे को या पेड़ को अगर क्रॉस करती है तो वो अपने आप की जो लेंथ होती है ना, उसी लेंथ को कवर करती है। ठीक है, तो अगर डिस्टेंस की बात करें पहले व्यक्ति के संदर्भ में कि ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी। ठीक है, तो ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी, 4 × समय। ठीक है, तो यहाँ पे 4 होगी x - 3 और समय हो गया 10। इसको हम सेकेंड में है तो सेकेंड में ही रहने देंगे क्योंकि ये भी सेकेंड में है और दोनों अगर सेकेंड में है तो सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो जाएगा। अगर इसको हम मिनट या घंटे में बदलते हैं तो बस अपना टाइम बर्बाद करेंगे, अदरवाइज कुछ नहीं करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हम क्या रख देंगे, 10 सेकेंड ही रख देंगे। अगर दूसरे व्यक्ति के केस में दूरी की बात करें तो वो हो जाएगा x - 5 × 11। अब इन दोनों केस में जो दूरी है वो दूरी ही ट्रेन की अपनी लंबाई है। तो एक ही ट्रेन है और उसकी जो लंबाई यहाँ पे है वो x - 3 × 10 है और यहाँ पे x - 5 × 11 है। मतलब कहीं ना कहीं की दोनों ट्रेन की ही लंबाई है तो दोनों आपस में इक्वल होगी। ठीक है, यहाँ से इस चीज़ को अगर हम सॉल्व करते हैं तो 10x - 30 = 11x - 55। अब 55 को इधर लाए तो 25 और 10 को उधर ले गए तो x बचा। x = 25 मतलब x = 25 किलोमीटर प्रति घंटा। यही हो गई ट्रेन की चाल। ठीक है, तो ये तो हुआ अपना बेसिक मेथड।
ये मेथड हम बचपन से करते आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन अभी जो करेंगे हम ये मेथड से नहीं करेंगे। एग्ज़ाम में हम इस मेथड के थ्रू नहीं जा सकते, ठीक है। तो एग्ज़ाम में कौन सा मेथड करेंगे, आइए देखते हैं। एग्ज़ाम ओरिएंटेड मेथड आपका ये रहा। अगर आप इस मेथड को एक बार समझ लेते हैं तो आई होप आपको 2 से 3 सेकेंड लगेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस को करने में, इतना ज़्यादा आपको सोचना नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर पहले व्यक्ति के द्वारा लिए गए समय की बात करें, ठीक है, तो कितना लेता है, 10 सेकेंड लेता है। दूसरे व्यक्ति द्वारा लिए गए समय की बात करें तो 11 सेकेंड लेता है, ठीक है। पहले व्यक्ति के स्पीड की बात करें तो स्पीड है 3 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे व्यक्ति की स्पीड क्या है, 5 किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ से हमें 2 चीज़ें ध्यान देनी होती हैं, ठीक है। 2 चीज़ें अगर आप ध्यान दे लिए तो आपका क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। वो 2 चीज़ें ये हैं कि जो टाइम का उनका मतलब यूनिट है वो दोनों सेम होना चाहिए। जैसे ये सेकेंड में है तो ये भी सेकेंड में होना चाहिए, पहली चीज़ तो ये है। तो ये चीज़ हमारी मैच कर गई, दोनों सेकेंड में ही है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें ये याद रखनी है कि स्पीड का भी जो यूनिट है वो भी सेम होना चाहिए। मतलब ये किलोमीटर पर आवर में है तो ये भी किलोमीटर पर आवर में ही होगा। अगर ये मीटर पर सेकेंड में दिया गया है तो इस चीज़ को हम क्या कर लेंगे, पहले चेंज कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से हमारे लिए दोनों चीज़ें आसान हैं, हमारे अनुकूल हैं। अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, डिस्टेंस, ठीक है। तो हमें डिस्टेंस इज इक्वल टू पता है, समय और चाल का गुणनफल होता है दूरी, ठीक है। तो यहाँ से हम ये नहीं देखेंगे कि ये सेकेंड में है ये किलोमीटर पर आवर में है, हम बस गुणा कर देंगे। तो 10 में 3 में करेंगे तो 30 और इधर 11 में और 5 में करेंगे तो 55। अब ये हो गई डिस्टेंस। अब हम लेंगे डिस्टेंस का डिफरेंस, तो 55 माइनस 30 25, डिफरेंस वही होता है, बड़े वाले अमाउंट में से आप छोटे वाले को माइनस कर दो। यहाँ पे डिफरेंस क्या आ गया 25 और यहाँ पे टाइम का डिफरेंस लेंगे तो वो आ जाएगा 1। अब ये जो आया है डिफरेंस ना, यही ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी होगा और ये जो टाइम है ये ट्रेन के द्वारा लिया गया समय होगा। तो 25 में हमने 1 से भाग दे दिया तो 25 ही आएगा और इसमें यूनिट रखेंगे हम किलोमीटर पर, ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आपको मुश्किल से 3 से 4 सेकेंड लग सकते हैं और आप आसानी से प्रश्नों का उत्तर परीक्षा में अपना समय भी बचा सकते हैं और एक्यूरेट आंसर भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, बढ़ते हैं अगले टाइप की तरफ। हमने एक व्यक्ति का देख लिया, 2 व्यक्ति का देख लिया, अब बढ़ते हैं प्लेटफॉर्म की तरफ। जब ट्रेन जो है वो किसी प्लेटफॉर्म को या किसी टनल को या फिर किसी ब्रिज को क्रॉस करती है तो कैसे कैसे प्रश्न बन सकते हैं। सबसे पहले सबसे आसान प्रश्न इस टाइप का जो है CDS 18/9/2011 को पूछा गया था कि एक 280 मीटर लंबी ट्रेन है, वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, तो 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में तय कर पाएगी। सीधी सी बात है, समय पूछा गया है तो समय इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, दूरी बटे चाल, ठीक है। अब यहाँ पे अगर डिस्टेंस की बात करें तो आपसे पहले मैंने डिस्कस करा था कि ट्रेन अगर किसी लंबी चीज़ों को जैसे कि प्लेटफॉर्म को या टनल को या ब्रिज को क्रॉस करती है तो वो जो प्लेटफॉर्म या ब्रिज या टनल है उसकी लेंथ और जो ट्रेन की लेंथ है, मान लीजिए ट्रेन की लेंथ y है, तो उन दोनों की लेंथ का जो सम होगा उस चीज़ को कवर करती है, ठीक है। मान लीजिए 1 मीटर लंबा ये अपना प्लेटफॉर्म है और ट्रेन y मीटर लंबी है, तो कितनी दूरी तय करेगी, x प्लस वाई, क्योंकि वो ट्रेन यहाँ से यहाँ तक जाएगी तो ये दूरी मतलब x तो कवर करेगी ही, साथ ही साथ ये चीज़ जब यहाँ तक जाएगी मतलब वो अपनी y दूरी भी कवर करेगी। इस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से समझना है तो आइए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे डिस्टेंस क्या कवर हो जाएगा, जो ट्रेन की लेंथ है और जो प्लेटफॉर्म की लेंथ है उन दोनों का सम, तो 280 और प्लस 220, ठीक है। और यहाँ पे अगर स्पीड की बात करें तो स्पीड है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये जब मीटर में है तो हमें किलोमीटर प्रति घंटे को भी मीटर पर सेकेंड में चेंज करना पड़ेगा। मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए हमें 5/18 से गुणा करना पड़ेगा। अब इस चीज़ को अगर हम सॉल्व करते हैं तो 500 गुणे 18 बटे में 60 गुणे 5, ठीक है। ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी अपनी, तो 10 तियाँ 30। अब ये 30 क्या आएगा, सेकेंड, क्योंकि ये ऊपर वाली चीज़ मीटर में थी और नीचे वाली मीटर पर सेकेंड में, तो मीटर से मीटर कैंसिल हो गया, बचा क्या, सेकेंड। मतलब कि वो 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 30 सेकेंड में कवर कर पाएगी। आइए इस टाइप पे अब थोड़ा स्टैंडर्ड प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चलिए
इस प्रश्न में ट्रेन दो प्लेटफॉर्म्स को पार कर रही है यूनिफॉर्म स्पीड, ठीक है, एक समान चाल से चलते हुए। ये एसएससी डाटा एंट्री ऑपरेटर 2/8/2009 का सवाल है, ठीक है। प्रश्न में ये पूछा गया है कि ट्रेन एक समान चाल से चलते हुए 162 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में तथा 120 मीटर लंबे एक दूसरे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल बताएं। अच्छा, पहले केस में बात करें तो प्लेटफॉर्म है 162 मीटर लंबा और इसको पार कर रही है 18 सेकंड में, ठीक है। और दूसरे केस में 120 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है और इसको पार कर रही है वो 15 सेकंड में, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ दी हुई है कि जो उसकी चाल है वो एक समान है, ठीक है, मतलब चाल उसकी कांस्टेंट है, बदल नहीं रही है। तो यहाँ से अगर इनका डिफरेंस देखें तो वो हो जाएगा 42 मीटर और इनका डिफरेंस तो हो जाएगा वो 3 सेकेंड्स। मतलब कि जो ट्रेन होगी वो 42 मीटर 42 मीटर्स की डिस्टेंस को 3 सेकेंड में कवर कर रही होगी। मतलब कि यहाँ पे क्लियरली हमें डिस्टेंस दिख रहा है और टाइम दिख रहा है। तो स्पीड के लिए हम क्या करेंगे, स्पीड के लिए हम डिस्टेंस में टाइम से डिवाइड कर देंगे। तो 42 में हमने 3 से भाग दे दिया तो 14 आया 14 और ये मीटर पर सेकेंड में ट्रेन की स्पीड हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर इस चीज़ को हमसे किलोमीटर पर आवर में पूछा गया होता तो हम इसमें 18/5 से गुना कर देते, ठीक है। गुना करने के बाद हमें क्या मिलता हमें ये, और इसमें भी अगर हम डिवाइड करते हैं तो 50.4 50.4 किलोमीटर पर आवर, ये किलोमीटर प्रति घंटे में इसकी गति होगी। वो हमारे ऑप्शन पे डिपेंड करता है कि हमारा ऑप्शन मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है या किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है। तो आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ये है कि एक 450 मीटर लंबी ट्रेन है, लंबा प्लेटफॉर्म है जिसको 150 मीटर लंबाई की एक ट्रेन है वो 20 सेकेंड में पार करती है, ठीक है। तो हमें ट्रेन की चाल बतानी है। सिंपल सा प्रश्न है। चाल बराबर क्या होता है, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, दूरी बटे समय, ठीक है। अब इसी फॉर्मूले की मदद से हम निकाल लेंगे। यहाँ पे अगर डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस है यहाँ पे डिस्टेंस वही होगी जो प्लेटफॉर्म की डिस्टेंस है और जो ट्रेन की डिस्टेंस है, उन दोनों का सम, ठीक है। ये चीज़ मैं कई बार डिस्कस कर चुका हूँ तो आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा। प्रश्न बहुत आसान सा है तो इसमें ज़्यादा टाइम ना लेते हुए इसको जल्दी से सॉल्व करेंगे। तो डिस्टेंस हो जाएगा 450 प्लस 150, ध्यान रखेंगे डिस्टेंस हमारे मीटर में है, ठीक है। फिर हमसे बोला गया है कि ट्रेन की जो टाइम लेती है इनको पार करने में वो टाइम है 20 सेकेंड। तो हम इसमें 20 सेकेंड से भाग दे देंगे। ये मीटर में है, ये सेकंड में है, तो कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो 450 और 150 ये हो जाएगा 600 और बट्टे में 20। इसको अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो 30 मीटर पर सेकेंड ये हो जाएगा ट्रेन की स्पीड। लेकिन अगर ट्रेन की स्पीड किलोमीटर पर आवर में पूछी गई हो तो हम क्या करेंगे, 30 में 18/5 से गुणा कर देंगे, ठीक है। 5 6 के 30, 18 चक 108 किलोमीटर प्रति घंटे। तो दोनों चीज़ों में अगर आपको ऑप्शन के हिसाब से देख लेना होगा कि किस चीज़ में आंसर दिया गया है, मीटर पर सेकेंड में या किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो आइए अब बढ़ेंगे अपने अगले टाइप की तरफ। अभी तक हमने वो सारे टाइप्स देख लिए जैसे कि ट्रेन किसी एक व्यक्ति को पार कर रही थी, फिर हमने देखा जब ट्रेन दो व्यक्तियों को पार कर रही है, फिर हमने देखा कि ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। अब हम देखेंगे कि इन टाइप के प्रश्नों में ट्रेन प्लेटफॉर्म को और व्यक्ति को मतलब एक साथ पार करेगी। एक ही क्वेश्चन में उन दोनों को मिला दिया जाए तो किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। पहला प्रश्न ये रहा कि एक ट्रेन प्लेटफॉर्म पे खड़े एक व्यक्ति को 10 सेकेंड में, ठीक है, तथा एक 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 14 सेकेंड में पार करती है। तो हमें बताना है कि ट्रेन की लंबाई क्या है। सबसे पहले अगर व्यक्ति वाले केस में बात करें तो टाइम लेती है वो 10 सेकेंड का, और 10 सेकेंड में कितनी दूरी तय करती है। तो मैंने बताया था कि जैसे कि ट्रेन किसी व्यक्ति को या फिर किसी पेड़ को या फिर किसी खंभे को पार करती है तो वो जो अपने आप की जो लेंथ होती है, वो जो ट्रेन की खुद की लंबाई होती है, उसी को पार करती है। तो मान लें कि हम ट्रेन की लंबाई L है, तो ट्रेन 10 सेकेंड में कितना पार करेगी, L डिस्टेंस कवर करेगी। फिर दूसरे केस में बात करी गई है कि 14 सेकेंड में वो 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। तो 14 सेकेंड में वो कितनी दूरी तय करेगी। जब ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को या फिर किसी नहर को या फिर किसी टनल को पार करती है तो वो अपनी लेंथ प्लस
उन सारी चीज़ों का लेंथ। जैसे यहाँ पे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो वो अपनी लेंथ को प्लस प्लेटफॉर्म की जो लेंथ होगी उसको पार करेगी। तो प्लेटफॉर्म की लेंथ यहाँ पे 50 मीटर दी हुई है और ट्रेन की लेंथ हमने एल ऑलरेडी मान रखा है। तो 14 सेकेंड में ट्रेन कितनी दूरी तय करेगी, 50 प्लस एल। अब यहाँ से अगर इनका डिफरेंस देखा जाए तो ये हो जाएगा 4 सेकेंड, और अगर इनका डिफरेंस देखा जाए तो एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा 50। मतलब कि ट्रेन 4 सेकेंड में 50 मीटर चलती होगी। अब यहाँ से अगर हमसे स्पीड पूछा गया होता तो सिंपली टाइम है और दूरी है, हम इसमें डिवाइड कर देते हैं, मतलब 50/4 ये ट्रेन की स्पीड हो गई। और ये स्पीड किस चीज़ में हुई, मीटर पर सेकेंड में। लेकिन हमसे क्या पूछा गया है, ट्रेन की लेंथ। तो ट्रेन की लेंथ क्या होगी, ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी जब ट्रेन एक इंसान को कवर कर रही है। तो ये हो गई उसकी स्पीड, और वो इंसान को कवर करने में समय लगा रही है 10 सेकेंड का। तो अगर हम इसमें 10 से गुणा कर देते हैं तो जो आएगा वही अपना ट्रेन द्वारा तय किया गया दूरी होगा जब किसी इंसान को कवर कर रही है, और वही चीज़ ट्रेन की खुद की लेंथ भी हो जाएगी। तो यहाँ से अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो 25 बचे 125 मीटर, ये हो गई ट्रेन की लेंथ। इसी टाइप के बेस्ट एक और बहुत ही खूबसूरत सा प्रश्न देख लेते हैं जिससे कि आपका ये टाइप और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। जो ट्रेन है वो किसी टेलीग्राम पोल को, ठीक है, 6 सेकेंड में, और 220 मीटर लंबे एक पुल है उसको 16 सेकेंड में पार करती है। यहाँ पे हमसे ट्रेन की स्पीड, ट्रेन की चाल पूछी गई है, वो भी किलोमीटर प्रति घंटे में। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, अगर टेलीग्राम पोल की बात की जाए तो 6 सेकेंड में ट्रेन उसको कवर करती है। तो मैंने कई बार बोला है, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि जब टेलीग्राम पोल हो, एक खड़ा इंसान हो, कोई पेड़ हो, उस चीज़ को अगर ट्रेन कवर कर रही है, क्रॉस कर रही है, मतलब अपने आप की जो लेंथ है उसी को वो कवर कर रही है। तो यहाँ पे हमने मान लिया कि ये तो टाइम है टेलीग्राम को कवर करने का, टेलीग्राम पोल को कवर करने का, और डिस्टेंस कितना होगा, तो डिस्टेंस वही होगा जो ट्रेन की खुद का लेंथ होगा, जो कि एल हमने मान लिया। क्लियर है। दूसरे केस में क्या हो रहा है कि ट्रेन एक ब्रिज को कवर कर रही है। तो ट्रेन जब एक ब्रिज को कवर करती है तो वो क्या करती है कि जो ब्रिज की लेंथ होती है उस लेंथ को तो कवर करती ही है, साथ में ट्रेन की जो खुद की लेंथ होती है उसको भी कवर करती है। अगर ब्रिज की लेंथ x मीटर है और ट्रेन की खुद की लेंथ y मीटर है और ट्रेन इसको क्रॉस कर रही है, मतलब ट्रेन टोटल x प्लस y मीटर की डिस्टेंस कवर करेगी। सही है। अब यहाँ से हमने एल मीटर मान लिया ट्रेन की खुद की डिस्टेंस, और 220 मीटर लंबा पुल है, तो ट्रेन टोटल 220 प्लस एल इतनी दूरी तय करेगी, और कितने समय में, 16 सेकेंड दिया हुआ है, 16 सेकेंड्स। ठीक है। यहाँ से अगर इनका डिफरेंस देखा जाए तो 16 - 6 10 सेकेंड, और इनका डिफरेंस देखा जाए तो एल से एल कट जाएगा, बचेगा 220, मतलब कि ट्रेन 220 मीटर की दूरी को तय करती होगी 10 सेकेंड में। ये टाइम दिया हुआ है, ये डिस्टेंस दिया हुआ है। यहाँ से स्पीड हम आसानी से निकाल सकते हैं। स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो 220 में अगर हमने 10 से भाग दे दिया तो 22 मीटर पर सेकेंड हमारा आ जाएगा। स्पीड मीटर पर सेकेंड में है, लेकिन हमसे पूछा गया है किलोमीटर प्रति सेकेंड प्रति घंटे में, तो हमें इसमें 18/5 से गुणा करना पड़ेगा। गुणा करने के बाद हम पाएंगे 18 दूनी 36, 6 3 18 दूनी 36 और 3 39, और फिर 5 से भाग देंगे, 5 7 35, 4 6 5 9 45, 5 1 और 5 दूनी 10, 79.2 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है। अगर हमसे मीटर प्रति सेकेंड में पूछा गया होता तो 22 मीटर प्रति सेकेंड होते, और किलोमीटर प्रति घंटे में पूछा गया है तो ये होगा। तो इस टाइप के प्रश्नों को आपको बेसिक मेथड से सॉल्व करने में कम से कम 2 मिनट का समय लग जाएगा, और अगर आप इस मेथड को समझ लेते हैं तो आप मुश्किल से 5 से 6 सेकेंड में इस तरह के क्वेश्चंस को एक्यूरेसी और स्पीड के साथ एग्जाम में कर सकते हैं। ठीक है। तो आइए अब हम चलेंगे अपने अगले टाइप की तरफ। चलिए, ये तो अब हमारा अगला जो टाइप होगा वो ये होगा कि यहाँ पे 2 ट्रेनें चल रही होंगी एक समान दिशा में, एक ही स्थान से, और उनकी चाल अलग अलग होगी। तो जिसकी चाल अलग होगी, मतलब ज़्यादा होगी, वो कम चाल वाली ट्रेन को पछाड़ देगी, ठीक है, पीछे कर देगी। तो उन पे किस किस तरह के प्रश्न बन सकते हैं, ये CPO SI
12/12/2010 को पूछा गया प्रश्न था, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि दो ट्रेनें जिनकी लंबाई 80 मीटर और 120 मीटर है, 25 किलोमीटर प्रति घंटे और 35 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, ठीक है, समानांतर पटरियों पर और समान दिशा में। ये चीज़ ध्यान देने वाली है क्योंकि यहाँ से हम रिलेटिव स्पीड निकालेंगे और रिलेटिव स्पीड इसी चीज़ पे डिपेंड करता है कि डायरेक्शन क्या है, समान दिशा है या अपोजिट डायरेक्शन, मतलब विपरीत दिशा है, ठीक है। तो यहाँ से हमसे पूछा गया है कि दूसरी ट्रेन पहली ट्रेन को कितने समय में पार करेगी, मतलब कि ये जो मान लीजिए पहली ट्रेन है, ये है अपनी 80 मीटर लंबी, ठीक है, और इसकी जो स्पीड है वो है 25 किलोमीटर प्रति घंटा। फिर दूसरी ट्रेन समानांतर पटरी पर, मतलब दूसरी पटरी है किसके बगल में, वो 120 मीटर लंबी ट्रेन है और चल रही है 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। तो हमसे टाइम पूछा गया है कि टाइम कितना लेगी दूसरी पहली वाले को ओवरटेक करने में। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, ठीक है। तो डिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा, सबसे ध्यान देने वाली बात ये है, डिस्टेंस वही होगा कि ये हुई पहली ट्रेन की लेंथ और ये हुई दूसरी ट्रेन की लेंथ, तो जो दोनों ट्रेन की लेंथ का सम होगा वही इनके द्वारा तय की गई दूरी होगी, मतलब 120 प्लस 80, यही उनका क्या होगा, डिस्टेंस होगा, और ये मीटर में है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। फिर यहाँ पे स्पीड क्या होगा, रिलेटिव स्पीड की बात करें, मतलब दोनों ट्रेन अगर एक समान दिशा में जा रही है तो उनकी रिलेटिव स्पीड उनकी इंडिविजुअल के स्पीड का डिफरेंस, मतलब अंतर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ज़्यादा स्पीड वाली ट्रेन की बात करें तो वो है 35 किलोमीटर प्रति घंटा, और कम स्पीड वाले की बात करें तो 25 किलोमीटर प्रति घंटा। तो 35 माइनस 25 माइनस करेंगे, ठीक है, 35 माइनस 25, और ये होगा किलोमीटर प्रति घंटे में, ये मीटर में है तो इसको भी मीटर पर सेकेंड में बदलेंगे तो 5/18 से गुणा कर देंगे, ठीक है। अब इस चीज़ को अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये 120 और 80 200 हो जाएगा, और ये हो जाएगा 35 माइनस 25 10 गुणे 5, और ये 18 ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो 10 बच्चे 50 से 200 कट जाएगा 4 बार में, 18 चौके 72, ठीक है, और ये 72 क्या आएगा, सेकेंड आएगा, ठीक है। तो अगर टाइम सेकेंड में पूछा गया है तो आप 72 सेकेंड लिख दो, अगर मिनट में पूछा गया है तो इसको आप लिख सकते हो 60 प्लस 12, मतलब 1 मिनट 1/5, मतलब एक सही 1/5 मिनट। अगर मिनट में पूछा गया है तो ये आंसर होगा, अगर सेकंड में पूछा गया है तो 72 सेकंड आंसर होगा। दोनों आपके ऑप्शन पे डिपेंड करता है कि आपका ऑप्शन किस चीज़ में है, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो नेक्स्ट टाइप है, ये टाइप में बेसिकली बात करेंगे, पिछले वाले टाइप में हमने देखा कि जो दो ट्रेनें थी वो एक समान दिशा में चल रही थी पैरेलल ट्रैक्स पे। यहाँ पे ट्रेनें जो होंगी वो एक दूसरे के विपरीत दिशा में चलेंगी, जैसे कि पहली ट्रेन इधर से इधर जा रही है तो दूसरी सामने से इधर आएगी, ठीक है। उसी टाइप पे बेस्ड ये बहुत ही खूबसूरत सा प्रश्न है जो कि SSC MTS में पूछा गया था 20/2/2011 को। और प्रश्न ये है कि जो दो ट्रेनें जिनकी लंबाई 137 मीटर और 163 मीटर है, क्रमशः 42 किलोमीटर प्रति घंटे और 48 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक दूसरे के विपरीत दिशा में दौड़ रही है, यही चीज़ है जो आपको पहले वाले टाइप से इस टाइप को अलग करती है। तो ध्यान से देखिएगा, एक दूसरे के विपरीत दिशा में दौड़ रही है तो एक दूसरे को पार करने में वो कितना समय लेगी। यहाँ पे भी हमसे टाइम पूछा गया है, ठीक है। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। यहाँ पे भी वही फॉर्मूला लागू होगा, चारों तरफ वही फॉर्मूला लागू होगा, बस हमें आइडेंटिफाई करना है कि डिस्टेंस क्या है और स्पीड क्या होगी, ठीक है। तो डिस्टेंस देखिए क्या होगी, एक ट्रेन यहाँ से इधर जा रही है और दूसरी ट्रेन यहाँ से इधर आ रही है, तो दोनों कितनी डिस्टेंस कवर करेंगी, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि दोनों की जो इंडिविजुअल लेंथ है उसको आपस में जोड़ देंगे। मतलब ये ट्रेन अपनी दूरी तो तय करेगी ही, साथ में इसकी जो लेंथ है उसको भी तय करेगी, और सिमिलरली ये जो ट्रेन है ये भी अपनी दूरी तो कवर करेगी, अपनी लेंथ इस ट्रेन की लेंथ को भी कवर करेगी। मतलब अगर दोनों कितनी लेंथ कवर करेगी इंडिविजुअली बात करें तो पहली ट्रेन भी x + y मीटर और दूसरी ट्रेन भी x + y मीटर कवर करेगी। इस हिसाब से यहाँ अगर डिस्टेंस की बात करी जाए तो डिस्टेंस क्या होगी, दोनों की जो इंडिविजुअल लेंथ दी हुई है 137 एंड 163, वही उनकी डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है। फिर यहाँ पे स्पीड की बात करें
तो स्पीड यहाँ पे हमें ध्यान देना होगा, ठीक है। रिलेटिव स्पीड यहाँ पे भी होगा। तो अगर दो चीज़ें, दो ऑब्जेक्ट्स अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हों, विपरीत दिशा में चल रहे हों, तो उनकी जो इंडिविजुअल स्पीड होती है उनका सम ले लेते हैं इन द प्लेस ऑफ रिलेटिव स्पीड। मतलब कि यहाँ पे इसकी स्पीड है 42 किलोमीटर प्रति घंटे और इसकी 48 है, तो 42 प्लस 48 ये यहाँ पे रिलेटिव स्पीड होगा, ना कि 48 माइनस 42, ठीक है। यहाँ पे हमें सम लेना पड़ेगा, योग लेना पड़ेगा। और यहाँ पे स्पीड किलोमीटर प्रति घंटे में है और लेंथ मीटर में है, तो हमें कहीं ना कहीं इसको भी चेंज करना पड़ेगा मीटर प्रति सेकेंड में। तो 5/18 से हमने गुणा कर दिया। अब इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा 300, इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 100 गुणे 5 और 18 ऊपर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखते हैं 2 0 2 0 कैंसिल आउट हो गया, 18 दिया 54 और बटे में 5। ये टाइम है, इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे तो 10.8 सेकेंड्स लगेंगे एक दूसरे को क्रॉस करने में, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले टाइप की तरफ। ये जो टाइप है हमारा ये है कि पिछले टाइप में हमने देखा कि जो दो ट्रेनें थी वो समानांतर पटरियों पर एक दिशा में चल रही थी, ठीक है, मतलब एक ही डायरेक्शन में चल रही थी। यहाँ पे हम देखेंगे कि दो अलग अलग ट्रेनें होंगी, वो दो अलग अलग दिशाओं में चलेंगी, ठीक है। मतलब कि अगर एक ट्रेन इधर से इधर जा रही है तो दूसरी उधर से सामने से इधर आएगी, ठीक है। इसी पे बेस्ड हमारा एक बहुत ही खूबसूरत सा प्रश्न है जो कि SSC MTS 20/2/2011 में पूछा गया था। आइए देख लेते हैं। दो ट्रेनें जिनकी लंबाई है 137 मीटर और 163 मीटर, क्रमशः 42 किलोमीटर प्रति घंटे और 48 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक दूसरे की विपरीत दिशा में दौड़ रही है। तो एक दूसरे को पार करने में वो कितना समय लेंगी। समय की बात की गई है तो टाइम इज इक्वल टू वही होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। अब हमें डिस्टेंस और स्पीड आइडेंटिफाई अगर हमने कर लिया तो टाइम वो कितना लेंगी ये हम आसानी से फाइंड आउट कर सकेंगे। अब अगर डिस्टेंस की बात करें तो पहली ट्रेन की लेंथ मान लीजिए x मीटर है, दूसरी ट्रेन की लेंथ मान लीजिए y मीटर है। वो भले ही चाहे सेम डायरेक्शन में चलें चाहे अपोजिट डायरेक्शन में चलें, अगर इंडिविजुअल एक ट्रेन ने कितना डिस्टेंस कवर किया तो वो जो उन दोनों की लेंथ का सम होगा वही होता है। मतलब अगर पूछा जाए कि अगर ये ट्रेन फर्स्ट है ये ट्रेन सेकेंड है तो ट्रेन फर्स्ट ने कितना डिस्टेंस कवर किया, तो जो इसकी लेंथ है s और x जो इसकी लेंथ है y, इन दोनों का जो सम होगा वही ट्रेन फर्स्ट कवर करेगी और यही डिस्टेंस ट्रेन सेकेंड भी कवर करेगी। समझ में आ गया। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि डिस्टेंस के जगह पे रख देंगे उन दोनों की इंडिविजुअल स्पीड लेंथ दी हुई है 137 प्लस 163, हमने डिस्टेंस की जगह पे रख दिया और ये मीटर में ध्यान रखना है। फिर बोला ये क्या है कि उनकी जो स्पीड है वो 42 किलोमीटर और 48 किलोमीटर पर आवर है। तो यहाँ पे अगर रिलेटिव स्पीड की बात करें तो रिलेटिव स्पीड जब दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हों तो उनका जो इंडिविजुअल स्पीड होता है उसका जो सम होता है वही उनका रिलेटिव स्पीड होता है। कहने का मतलब कि यहाँ पे एक ट्रेन चल रही है 42 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और दूसरी चल रही है 48 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तो 42 प्लस 48 यहाँ पे क्या होगा रिलेटिव स्पीड होगा। और ये किलोमीटर पर आवर में है, हमारी लेंथ जो है वो मीटर में है, तो इसको भी मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए हम 5/18 से गुणा कर देंगे। अब इस चीज़ को सिंप्लीफाई कर दीजिए, आगे आपका आंसर ये अपना हो जाएगा 300 बटे ये हो जाएगा 90 गुणे 5/18, 18 बच्चे 90, ठीक है। 5 बच्चे 25, 25 से अगर कैंसिल आउट करें तो 25 1 और 2 12 सेकेंड्स आ जाएंगे हमारे उत्तर। मतलब कि वो दोनों ट्रेनें एक दूसरे को पार करने में 12 सेकेंड का वक्त लेंगी, ठीक है। तो इस टाइप पे बेस्ड एक और बहुत अच्छा सा प्रश्न देख लेते हैं। चलिए पहले प्रश्न को देख लेते हैं। इस प्रश्न में बोला गया है कि A और B दो स्टेशन हैं जो कि एक दूसरे से 500 किलोमीटर दूर हैं। एक ट्रेन जो है वो A से B की तरफ 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना प्रारंभ करती है। ठीक उसी टाइम एक दूसरी ट्रेन है जो कि B से A की तरफ 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना प्रारंभ करती है। तो हमसे ये पूछा गया है कि वो A से कितनी दूरी पर मिलेंगी। इस चीज़ को पिक्टोरियल वे में समझ लेते हैं, पिक्टोरियल वे में ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे कि ये हुआ मान लीजिए A और ये हुआ मान लीजिए B, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या दी हुई है 500 किलोमीटर।
अब यहाँ से ट्रेन चालू होती है 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बी की तरफ, और यहाँ से ट्रेन स्टार्ट होती है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ए की तरफ। तो हमसे पूछा ये गया है कि वो कहीं ना कहीं मिलेगी। अब इसकी स्पीड 30 किलोमीटर प्रति घंटे है और इसकी स्पीड 20 किलोमीटर प्रति घंटे है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे वो जब मिलेंगी तो ये ट्रेन ज़्यादा चली होगी, मतलब कहीं ना कहीं इधर ही मिलेंगी। वो मैटर हमारे लिए नहीं है कि कौन ज़्यादा चला या कौन कम चला, हमारे लिए मैटर ये है कि वो दोनों ए से कितनी दूरी पे मिलेंगी। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें निकालना होगा टाइम कि कितने समय में मिलेगी। अगर हमें टाइम पता चल गया तो हम ये फाइंड आउट कर सकेंगे कि वो ए से कितनी दूरी पे मिल रही है या बी से कितनी दूरी पे मिल रही है। ठीक है, तो टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। बात समझ में आ रही है। यहाँ अगर डिस्टेंस की बात करें तो 500 मीटर क्लियरली लिखा गया है मोटे मोटे अक्षरों में हमारे प्रश्न में भी और यहाँ पे भी। तो डिस्टेंस हमने रख दिया 500 किलोमीटर। अगर स्पीड की बात करें, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट चल रही हैं, और अपोजिट चलती है तो स्पीड, रिलेटिव स्पीड उनका क्या होता है, दोनों का सम होता है। तो इसकी स्पीड है 20 किलोमीटर प्रति घंटे और इसकी है 30 किलोमीटर प्रति घंटे। तो 20 और 30 को हमने जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, 50 घंटे। अब ये किलोमीटर में है, ये घंटा में है, तो हमें चेंज वेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से अगर हम कैंसिल आउट कर देते हैं तो 10 घंटे आ जाएंगे टाइम, मतलब वो दोनों 10 घंटे बाद एक दूसरे से मिलेंगी। तो अगर हमसे समय पूछा गया होता कि कितने समय बाद एक दूसरे से मिल रही हैं, तो हमारा आंसर होता 10 घंटे। लेकिन हमसे पूछा गया है कि ए से कितनी दूरी के बाद वो मिलेंगी। अब 10 घंटे में मिलेंगी, इसका मतलब ये हुआ कि ये ट्रेन भी 10 घंटे चल रही है, ये ट्रेन भी 10 घंटे चल रही है, तब जाके वो मिल रही है। क्लियर है। अब मान लीजिए ये 20 किलोमीटर प्रति घंटे इसकी स्पीड है, मानना क्या है ही, और वो 10 घंटे चल रही है। तो 20 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से 10 घंटे में वो कितनी दूरी तय की होगी, 200 किलोमीटर तय की होगी। मतलब ये ए से 200 किलोमीटर पहुंची होगी और ये वाली ट्रेन बी से ये 200 चली है, मतलब बाकी 300 बचा होगा। तो ये 300 ट्रेवल करी होगी। अब चाहे हमसे ए से दूरी पूछ ले या चाहे हमसे बी से दूरी पूछ ले, अगर ए से पूछता है तो हम लिखेंगे कि 200 किलोमीटर दूर ए से 200 किलोमीटर दूर मिलेंगी, और अगर बी से पूछा है तो बी से 300 किलोमीटर दूर। ठीक है, अब आपसे जो पूछ रहा है आप आंसर दो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पहले प्रश्न को देख लेते हैं। इस प्रश्न में बोला गया है कि ए और बी दो स्टेशन हैं जो कि एक दूसरे से 500 किलोमीटर दूर हैं। एक ट्रेन जो है वो ए से बी की तरफ 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना प्रारंभ करती है। ठीक उसी टाइम एक दूसरी ट्रेन है जो कि बी से ए की तरफ 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना प्रारंभ करती है। तो हमसे ये पूछा गया है कि वो ए से कितनी दूरी पर मिलेंगी। इस चीज़ को पिक्टोरियल वे में समझ लेते हैं, पिक्टोरियल वे में ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे कि ये हुआ मान लीजिए ए और ये हुआ मान लीजिए बी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या दी हुई है, 500 मीटर, सॉरी 500 किलोमीटर। अब यहाँ से ट्रेन चालू होती है 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बी की तरफ, और यहाँ से ट्रेन स्टार्ट होती है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ए की तरफ। तो हमसे पूछा ये गया है कि वो कहीं ना कहीं मिलेगी। अब इसकी स्पीड 30 किलोमीटर प्रति घंटे है और इसकी स्पीड 20 किलोमीटर प्रति घंटे है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे वो जब मिलेंगी तो ये ट्रेन ज़्यादा चली होगी, मतलब कहीं ना कहीं इधर ही मिलेंगी। वो मैटर हमारे लिए नहीं है कि कौन ज़्यादा चला या कौन कम चला, हमारे लिए मैटर ये है कि वो दोनों ए से कितनी दूरी पे मिलेंगी। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें निकालना होगा टाइम कि कितने समय में मिलेगी। अगर हमें टाइम पता चल गया तो हम ये फाइंड आउट कर सकेंगे कि वो ए से कितनी दूरी पे मिल रही है या बी से कितनी दूरी पे मिल रही है। ठीक है, तो टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। बात समझ में आ रही है। यहाँ अगर डिस्टेंस की बात करें तो 500 मीटर क्लियरली लिखा गया है मोटे मोटे अक्षरों में हमारे प्रश्न में भी और यहाँ पे भी। तो डिस्टेंस हमने रख दिया 500 किलोमीटर। अगर स्पीड की बात करें, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट चल रही हैं, और अपोजिट चलती है तो स्पीड, रिलेटिव स्पीड उनका क्या होता है, दोनों का सम होता है। तो इसकी स्पीड है 20 किलोमीटर प्रति घंटे और इसकी है 30 किलोमीटर प्रति घंटे। तो 20 और 30 को हमने जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, 50
घंटे। अब ये किलोमीटर में है, ये घंटा में है, तो हमें चेंज वेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से अगर हम कैंसिल आउट कर देते हैं तो 10 घंटे आ जाएंगे टाइम, मतलब वो दोनों 10 घंटे बाद एक दूसरे से मिलेंगी। तो अगर हमसे समय पूछा गया होता कि कितने समय बाद एक दूसरे से मिल रही हैं, तो हमारा आंसर होता 10 घंटे। लेकिन हमसे पूछा गया है कि ए से कितनी दूरी के बाद वो मिलेंगी। अब 10 घंटे में मिलेंगी, इसका मतलब ये हुआ कि ये ट्रेन भी 10 घंटे चल रही है, ये ट्रेन भी 10 घंटे चल रही है, तब जाके वो मिल रही है। क्लियर है। अब मान लीजिए ये 20 किलोमीटर प्रति घंटे इसकी स्पीड है, मानना क्या है ही, और वो 10 घंटे चल रही है। तो 20 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से 10 घंटे में वो कितनी दूरी तय की होगी? 200 किलोमीटर तय की होगी। मतलब ये ए से 200 किलोमीटर पहुंची होगी, और ये वाली ट्रेन बी से ये 200 चली है, मतलब बाकी 300 बचा होगा। तो ये 300 ट्रेवल करी होगी। अब चाहे हमसे ए से दूरी पूछ ले या चाहे हमसे बी से दूरी पूछ ले, अगर ए से पूछता है तो हम लिखेंगे कि 200 किलोमीटर दूर ए से 200 किलोमीटर दूर मिलेंगी, और अगर बी से पूछ है तो बी से 300 किलोमीटर दूर। ठीक है। अब आपसे जो पूछ रहा है आप आंसर दो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देख लेते हैं। इस टाइप के प्रश्न बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते रहे हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो इन सब प्रश्नों को देख के बच्चे थोड़े से घबरा जाते हैं, लेकिन बेसिकली कुछ नहीं है। देखिएगा कितने आराम से हम इन सारे प्रश्नों को करेंगे। बोला ये क्या है कि एक ट्रेन सुबह 8 बजे दिल्ली से जयपुर के लिए 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रवाना होती है। ठीक है। ठीक उसी वक्त एक दूसरी ट्रेन जो कि जयपुर में है, वो जयपुर से दिल्ली के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रवाना होती है। फिर हमसे ये बोला गया है कि अगर वो दोनों ट्रेनें पैरेलल ट्रैक पे, मतलब समानांतर पटरियों पे चलें, और दिल्ली से जयपुर के बीच की दूरी जो है डिस्टेंस वो 270 किलोमीटर हो, तो वो दोनों कब मिलेंगी आपस में। ठीक है। सबसे पहले आसानी से देखते हैं, बिल्कुल आराम से प्रश्न को करेंगे। यहाँ पे हम मान लेते हैं दिल्ली है और यहाँ पे मान लेते हैं जयपुर है। इनके बीच की डिस्टेंस क्या दी गई है? 270 किलोमीटर। ठीक है। अब यहाँ से सुबह 8 बजे एक ट्रेन चलती है जयपुर की तरफ और उसकी स्पीड क्या है? 50 किलोमीटर प्रति घंटा। दूसरी ट्रेन 8 बजे ही चलती है, लेकिन वो जयपुर से दिल्ली की तरफ चलती है और उसकी स्पीड क्या होती है? 40 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है। अब यहाँ से हमसे समय पूछा गया है कि वो दोनों आपस में कब मिलेंगी। तो अगर टाइम की बात करें तो टाइम इज इक्वल टू क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ है कि दिल्ली और जयपुर के बीच की दूरी है 270 किलोमीटर। तो डिस्टेंस के जगह पे हमने रख दिया 270। अब स्पीड की बात करें तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है। तो जब अपोजिट डायरेक्शन में चलती हैं दो ऑब्जेक्ट्स या दो ट्रेन्स, तो उनकी जो रिलेटिव स्पीड होती है उनके इंडिविजुअल के स्पीड का सम होती है। तो इसकी स्पीड है 50 किलोमीटर प्रति घंटे और इसकी है 40 किलोमीटर प्रति घंटे। तो 50 और 40 हमने जोड़ दिया 90 किलोमीटर प्रति घंटे। अब ये किलोमीटर में था, अब ये किलोमीटर प्रति घंटे में। तो हमें चेंज वेंज करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोनों की जो ऐसा यूनिट है वो सेम है। अब यहाँ से हम कैंसिल आउट करते हैं तो आ जाएंगे 3 घंटे, मतलब कि वो दोनों ट्रेनें 3 घंटे के बाद मिलेंगी। लेकिन हमसे ये नहीं पूछा गया है कि वो कितने घंटे के बाद मिलेंगी, हमसे ये पूछा गया कि वो कितने बजे मिलेंगी। तो 8 बजे चलना प्रारंभ किया था उन्होंने, और 8 बजे में अगर हम 3 घंटे और ऐड कर देते हैं तो 11 बज जाएंगे, मतलब 11 बजे पूर्वाह्न में वो दोनों ट्रेनें मिलेंगी। ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा ये है कि एक ट्रेन सुबह 8 बजे दिल्ली से मथुरा के लिए प्रस्थान करती है 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। उसके ठीक 1 घंटे बाद एक दूसरी ट्रेन जो कि मथुरा में खड़ी है, वो मथुरा से दिल्ली के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से रवाना होती है। ठीक है। फिर बोला गया है कि अगर दोनों के बीच की दूरी 320 किलोमीटर हो और दोनों समानांतर पटरियों पे चल रही हों, तो हमें बताना है कि ट्रेनें आपस में कब मिलेंगी। ठीक है। सबसे पहले देखते हैं क्या दिया हुआ है। डिस्टेंस दिया हुआ है, ये हो गया मान लीजिए अपना दिल्ली, ये हो गया मथुरा। ठीक है। इनके बीच की दूरी क्या है? 270 किलोमीटर है, सॉरी 320 किलोमीटर है। अब यहाँ से सुबह 8 बजे चलती है एक ट्रेन, कितने के स्पीड से? 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मथुरा की तरफ। बोला गया कि 1 घंटे बाद, मतलब 9 बजे चल रही होगी दूसरी ट्रेन
मथुरा से दिल्ली की तरफ 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। ठीक है, तो वो दोनों आपस में कब मिलेंगी? सबसे पहले हमें टाइम इक्वल करना पड़ेगा। टाइम इक्वल करने का मतलब ये हुआ कि ये 1 घंटे पहले चली है और ये 1 घंटे बाद चली है। पूछा हमसे टाइम ही गया है, टाइम इज इक्वल टू क्या होगा? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, वही फॉर्मूला यूज करेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं डिस्टेंस क्या होगा। अब अगर बात करें, ठीक है, तो पहले घंटे में ये ट्रेन अकेले चली होगी पहले घंटे में, क्योंकि ये इससे 1 घंटे पहले चली है। तो ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, तो 1 घंटे में ये कितना दूर चली होगी? 50 किलोमीटर चली होगी। क्लियर है? मतलब बाकी कितना डिस्टेंस बच गया? तो 320 माइनस 50 मतलब 270 बच गया। अब ये 1 घंटा ऑलरेडी हमारा खपत कर चुकी है, क्योंकि ये 1 घंटा पहले चली थी। अब हम क्या करेंगे कि अब दोनों का टाइम इक्वल हो गया। अब यहाँ पे ये भी 9 बज गया, यहाँ पे मतलब 9 बजे ये भी यहाँ पहुँच गई और 9 बजे ये भी वहाँ से चली है, दूसरी ट्रेन वहाँ से चली है। मतलब कि अब डिस्टेंस हमारा बच जाएगा 270 और स्पीड क्या हो जाएगा? अब हम इस ट्रेन को यहाँ पे ना मान के यहाँ पे मानेंगे तो स्पीड तो वही रहेगा 50 और उसकी स्पीड 40, मतलब 270 बटे में 50 और 40 90, मतलब 3 घंटे और लगेंगे। 1 घंटे पहले ऑलरेडी लग गए थे, 3 घंटे और लगे, मतलब टोटल 1 + 3 टोटल कितने घंटे लगे? 4 घंटे लगे। ठीक है, अब दोनों कब मिलेंगी? तो इस 4 घंटे को जो ट्रेन बाद में चली होती है उसमें हम ऐड कर देते हैं। ठीक है, जो भी हमारा आंसर है, पहली ट्रेन जिस टाइम पे चली है उसमें कभी भी ऐड नहीं करते, दूसरी ट्रेन जिस टाइम पे चली है उसमें ऐड कर देते हैं। तो 9 AM में चली थी, इसमें 4 घंटे और ऐड कर दिया हमने, मतलब कि कहीं ना कहीं दोनों 1 बजे दिन में मिलेंगी आपस में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए हम अपना अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न ये है कि एक ट्रेन सुबह में 3:30 बजे दिल्ली से गोवा की तरफ 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना प्रारंभ करती है। उसके ठीक 1 घंटे बाद एक दूसरी ट्रेन दिल्ली से ही गोवा की तरफ ही चलना प्रारंभ करती है, लेकिन उसकी स्पीड होती है 108 किलोमीटर प्रति घंटे। तो ऑब्वियसली किसी की स्पीड ज़्यादा है तो वो कम स्पीड वाले को थोड़े समय बाद कहीं न कहीं ओवरटेक तो कर ही देगा। हमें वही बताना है कि वो कितने समय बाद नहीं, वो कब, है ना? दूसरी ट्रेन जो है वो पहली ट्रेन को क्रॉस करेगी। अब यहाँ पर अगर पहली ट्रेन की बात करें, ये मान लीजिए दिल्ली हुआ, ये मान लीजिए गोवा हुआ, इनके बीच की डिस्टेंस क्या है हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि दोनों ट्रेन सेम डायरेक्शन में जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे सुबह में 3:30 बजे एक ट्रेन है वो चलना प्रारंभ करती है 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। ठीक इसके 1 घंटे बाद, मतलब 4:30 पे चली होगी दूसरी ट्रेन, ये 108 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दिल्ली से गोवा की तरफ ही चलना प्रारंभ करती है। तो हमसे पूछा गया है कि ये जो दूसरी ट्रेन है ये फर्स्ट वाली को कब ओवरटेक करेगी। क्लियर है? सबसे पहले बात करें कि ये 3:30 पे चली है और ये 4:30 पे, मतलब दोनों के बीच टाइम का अंतर 1 घंटे है। कहीं ना कहीं ये जो 90 किलोमीटर वाली ट्रेन है ये 3:30 से 4:30 तक अकेले चली होगी। तो 3:30 से 4:30 तक यहाँ पे हमसे टाइम पूछा गया है, यहाँ पे भी टाइम इज इक्वल टू वही फॉर्मूला अप्लाई होगा, डिस्टेंस दूरी बटे में चाल, वही फॉर्मूला अप्लाई होगा। बस किस तरह से अप्लाई होगा वो चीज़ हमारे लिए ध्यान देने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पे जो दूरी क्या होगी, दूरी हमारी होगी 90 किलोमीटर, क्योंकि जो पहली ट्रेन है वो अकेले पहले घंटे में 90 किलोमीटर चली होगी। अब यहाँ पे अगर स्पीड की बात करें तो रिलेटिव स्पीड होगा, और रिलेटिव स्पीड क्या होगा, जब 2 ट्रेन या 2 ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में चल रहे हों तो रिलेटिव स्पीड उन दोनों के इंडिविजुअल स्पीड का डिफरेंस होता है। ठीक है, तो एक की स्पीड है 108 किलोमीटर प्रति घंटे और दूसरे की स्पीड है 90 किलोमीटर प्रति घंटे, तो 108 माइनस 90 इनकी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी। क्लियर है? अब ये किलोमीटर में, ये किलोमीटर पर आवर में है, तो हमें चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। 90/18 मतलब 5 घंटे लगेंगे दूसरी ट्रेन को पहली ट्रेन को क्रॉस करने में, और ये 5 घंटे हम किस में ऐड करेंगे, हमेशा बाद वाले में ऐड करते हैं। ठीक है, बाद में जो ट्रेन चली है हमेशा उसमें ऐड करते हैं। तो ये 4:30 सुबह में चली थी, उसमें 5 घंटे और ऐड कर दिए हमने, तो 9:30 पे वो दूसरी ट्रेन को पकड़ लेगी। यही होगा हमारा आंसर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब तक का सबसे शानदार
और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। वो ये है कि एक रेलगाड़ी स्टेशन ए से सुबह 7 बजे चलना प्रारंभ करती है। यहाँ पे मान लेते हैं स्टेशन ए है, सुबह 7 बजे चलना प्रारंभ करती है कोई रेलगाड़ी, यहाँ पे स्पीड वगैरह नहीं दी गई, और ये स्टेशन बी पे पहुँच जाती है 11 बजे, ठीक है। दूसरी ट्रेन जो है वो सुबह 8 बजे बी से, है ना, ए की तरफ चलना प्रारंभ करती है और ये पहुंच जाती है ए पे 11:30। हमें ये बताना है कि वो दोनों ट्रेनें आपस में कब मिलेंगी। क्लियर है। सबसे पहले अगर ए की बात करें तो ये 7 बजे चलती है, 11 बजे पहुंच जाती है। हम यहाँ पे ए की बात कर रहे हैं, तो ये कितना टाइम ले रही है? 4 घंटे। 7 बजे चली, 11 बजे पहुंच गई। अब दूसरी ट्रेन बी की बात करें, ये 8 बजे चली और 11:30 बजे पहुंच गई, मतलब ये 3.5 घंटे ले रही है, ठीक है। अब 3.5 घंटे को हम 7/2 लिख सकते हैं, तो हम यहाँ पे 7/2 लिखेंगे। क्लियर है। अब हम ले लेंगे इनका एलसीएम, तो इनका एलसीएम क्या होगा? 28। भिन्नों का एलसीएम क्या होता है? जो अंशों का एलसीएम होता है, न्यूमरेटर्स का एलसीएम वो, जो डिनोमिनेटर्स का एलसीएम होता है वो। तो इसका डिनोमिनेटर कुछ नहीं है, मतलब 28 ही हमारा एलसीएम हो जाएगा। इस 28 को हम मान लेंगे टोटल डिस्टेंस। टोटल डिस्टेंस क्लियर है। अब ये हो गई डिस्टेंस, ये हो गया टाइम। तो डिस्टेंस में अगर हम टाइम से डिवाइड करते हैं तो हमारा स्पीड आ जाएगा। क्लियर है। तो 28 में हमने 4 से भाग दिया तो 7 आया, ये हमारा स्पीड हो गया। फिर 28 में अगर हमने 7/2 से भाग दिया तो 7 चौके 28 और 4 दूनी 8, ये दूसरी ट्रेन का स्पीड हुआ। क्लियर है। अब ये बोला गया है कि जो पहली ट्रेन है ये सुबह 7 बजे चलती है और दूसरी 8 बजे चलती है, मतलब जो पहली ट्रेन है वो 1 घंटे अकेले चली होगी, 1 घंटे वो अकेले चली होगी। तो टोटल डिस्टेंस है 28 किलोमीटर, और उसमें से ये जो ट्रेन है वो 1 घंटा पहले ही चल रही 7 किलोमीटर। तो टोटल अब कितनी डिस्टेंस बची? 21 किलोमीटर बची। अब इस 21 किलोमीटर को उन दोनों ने एक साथ ट्रैवल किया होगा, ठीक है। तो इसकी स्पीड थी 7 और इसकी स्पीड थी 8, दोनों को हमने ऐड कर दिया तो 8 7 15, मतलब इस 21 किलोमीटर टोटल डिस्टेंस को कवर करने में उसे कितना टाइम लगा होगा? ये भाग देंगे तो 1 + 6/15, मतलब 1 घंटा कंप्लीट प्लस 6/15 घंटे। इसको मिनट में बदलने के लिए हम 60 से गुना कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा? 1 घंटे 6 चौके 24 मिनट। अब यही वो टाइम होगा जब वो दोनों ट्रेन आपस में मिली होंगी, 1 घंटे 24 मिनट बाद। किसके बाद? दूसरी ट्रेन के चलने के बाद। तो दूसरी ट्रेन 8 बजे चली है, उसमें 1 घंटे 24 मिनट और ऐड कर देंगे, मतलब 9:24 पे वो दोनों ट्रेन आपस में मिली होंगी, ठीक है। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, क्योंकि हमने सिर्फ एक सिंगल वीडियो में ट्रेन के जितने भी पॉसिबल टाइप थे डाल दिया है, ठीक है। और इस तरह से टाइप वाइज आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेगा, आप लाख भी सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। और वीडियोस अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उसको भी जाके लाइक कर दें, जिससे कि आपको हमारी PDF मिलती रहे, हमारी बाकी एक्टिविटीज़ की जानकारी मिलती रहे। सो टेक केयर, बाय, थैंक यू।